यार पंक्या माके तो जुकाम लगी जो खांसी जाबा को नाम कौन ले रही यार करा के खांसी खांसी को तो यार बढ़िया नुस्खा बताऊं तो एक देसी है। देख 4 तो हल्दी की गांठ, हाँ 2 छुट्टी सीधा नमक की, ठीक है, 4-5 काली मिर्च ले लीजिए, 6-7 ले लीजिए सिंगड़ा, ठीक बंद दाब ले। कोई शीला के नीचे हाँ, कोई और बर्तन हाँ, वंडा शीला के के नीचे तेरा नीचे, भजन होना चाहिए भी के। ठीक है दाब ले। सुबह उठ बिन पीस और छाछ के में मिलाए और पी जा। छाछ में हाँ बीऊ काई सी बेऊ काई उसी को तो तू कर बता मन जो को 2 आज मैं और ने भी बताऊं भाई काम करे कौन करे। दादी खाती मेरा सर मैं